हेलो दोस्तों, हमारे पास आ रखी थी क्विड और ये देख सकते हैं आप। इसमें ये पेट्रोल की मोटर आवाज़ कर रही थी बहुत ज़्यादा। ये देख सकते हैं, हमने इसका ये वैक्यूम वाल होता है, ये वाल चेंज करा था। अब इसमें कोई आवाज़ नहीं। चाबी ऑन करना काट के, ये देख सकते हैं अब इसमें कोई भी आवाज़ नहीं। गाड़ी स्टार्ट करने में हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। ये छोटा सा वाल था, ये हमने पुराने पंपों में से निकाल के लगा दिया। कई बार ये आवाज़ मांगता है, ये नहीं मिले तो फ्यूल पंप चेंज करना पड़ता है। बाकी हमारे पास पुराना पड़ा था, इसमें कचरा भी है, देख सकते हैं आप। ये हमने चेंज कर दिया, गाड़ी हमारे ऑफ हो गई, देख सकते हैं।